की लगातार बारिश ने नरसिंहपुर जिले में अपना रौद्र रूप दिखा दिया है। भारी बारिश के कारण कई जगहों पर पानी भर गया है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। झोतेश्वर, श्रीनगर और बगासपुर को जोड़ने वाला मार्ग बारिश के पानी से जलमग्न हो गया है। रेलवे अंडर ब्रिज के नीचे पानी भर जाने के कारण इस मार्ग पर आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया है। रेलवे पुल के नीचे पानी का स्तर 7 से 8 फीट तक पहुंच गया है। भारी बारिश के कारण कई सरकारी कार्यालयों में भी पानी भर गया है।